बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अर्सलान मलिक है। मैं डेवलपमेंट का रिहायशी हूँ। पिछले 2 साल से मुझे शाटिका को ये बैक बोन में L4 L5 का ना बड़ा तकलीफ थी। बड़े पीरों फकीरों के पास गया हूँ इलाज के लिए, डॉक्टर्स के पास गया हूँ, CMH के डॉक्टर के पास गया हूँ। बड़ी रिसर्च करने के बाद मुझे कायरोप्रैक्टर पता लगा, डॉक्टर आसिम साहब का। इससे पहले मुझे पता लगा था लाहौर के कोई डॉक्टर मेजर थे, अमजद साहब या पता नहीं क्या नाम था उनका पता लगा, पर उनके बारे में रिव्यूज़ अच्छे नहीं थे। तो मैं काफ़ी सर्च करता रहा। बहुत रिसर्च करने के बाद मुझे डॉक्टर साहब का पता लगा, तो मैं इधर आया था। लिटरली मुझे 3 दिन के अंदर मेरे जो पेन था 2-2.5 साल का, वो ख़त्म हो गया। इवन मेरा C4 C5 का भी पेन था, मैं जिम की वजह से मेरे डिस्बैलेंस हुई थी, तो उसका भी पेन था, वो भी ख़त्म हो गया, और ये इसका भी। तो बाकी शफा तो अल्लाह के हाथ में। तो एक बार जिसको भी ये पेन हो, एक बार ज़िंदगी में अपनी ये ज़रूर ट्राई करवाएं। एक बार आपको पता लगेगा, पैसा तो आने जाने की चीज़ है, तो जो दर्द है, जो सेहत है ना, अल्लाह पाक ने जो डॉक्टर साहब के हाथ में शफा दी है ना, वो कहीं और से नहीं मिल सकती। और पाकिस्तान में ये वाहिद हैं जो कायरोप्रैक्टर हैं और बेहतरीन काम कर रहे हैं। अल्लाह जो है ना इनको जज़ाए खैर।